Hello Friends, इस वीडियो में आप जानेंगी सबजेयों के नाम हिंदी और इंग्लिश में Vegetables Name in Hindi and English उससे पहले Friends आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करना ना बुलें जिससे कि आपको हमारी आने वाली न्यू वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें, तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं ये है आलो, इसको इंग्लिश में पटेटो कहते हैं पटेटो means आलो ये है टमातर, टमातर को इंग्लिश में टमेटो कहते हैं टमेटो means टमाटर ये है अच्छमोर अच्छमोर को इंग्लिश में सेलरी कहते हैं सेलरी means अच्छमोर ये है हाथी चक हाथी चक को इंग्लिश में आठचोग कहते हैं आठचोग means हाथी चक ये है प्यास, प्यास को इंग्लिश में ओन्यन कहते हैं, ओन्यन मीन्स प्यास ये है हरा प्यास, हरे प्यास को इंग्लिश में स्प्रिंग ओन्यन कहते हैं, स्प्रिंग ओन्यन मीन्स हरा प्यास ये है लहसुन, लहसुन को इंग्लिश में गालिक कहते हैं गालिक means लहसुन ये है अदरक, अदरक को इंग्लिश में जिंज़ कहते हैं जिंज़ means अदरक ये है राच्मा, राच्मा को इंग्लिश में किद्नी बीम्स कहते हैं Kidney beans means राच्मा ये है गाजर गाजर को इंग्लिश में कैरट कहते हैं कैरट means गाजर ये है पत्ता गोभी इसको बंद गोभी भी कहते हैं पत्ता गोभी या बंद गोभी को इंग्लिश में कैबच कहते हैं कैबच means पत्ता गोभी या बंद गोभी ये है फूल्गोवी, फूल्गोवी को इंग्लिश में कॉलिफ्लावर कहते हैं कॉलिफ्लावर means फूल्गोवी ये है खीरा, खीरा को इंग्लिश में क्यूकंबर कहते हैं क्यूकंबर means खीरा ये है पालक, पालक को इंग्लिश में स्पिनिच कहते हैं Spinach means पालक ये है बथुआ बथुआ को इंग्लिश में wild spinach कहते हैं Wild spinach means बथुआ ये है मतर मतर को इंग्लिश में peace कहते हैं Peace means मतर ये है मेथी मेथी को इंग्लिश में fenugreek कहते हैं Fenugreek means मेथी ये है शिमला मिर्च शिमला मिर्च को इंग्लिश में capsicum कहते हैं Capsicum means shimla मिर्च ये है बैंगन बैंगन को इंग्लिश में brinjal कहते हैं और एक प्लांट भी बोलते हैं ब्रिंजल या एक प्लांट, means बैंगन, ये है मूली, मूली को इंग्लिश में राडश कहते हैं, राडश, means मूली, ये है चुकंदर, चुकंदर को इंग्लिश में बीट रूट कहते हैं, बीट रूट, means चुकंदर, ये है कद्डू, इसको गंगा फल भी बोला जाता है, कद्डू या गंगा फल को इंग्लिश में पंप्किन कहते हैं, पंप्किन, means कद्डू, या गंगा फल, ये है घंडी, घंडी को इंग्लिश में लेडी फिंगर कहते हैं और अक्र भी कहते हैं लेडी फिंगर या अक्र मींज घंडी ये है लॉकी, लॉकी को इंग्लिश में बॉटल गॉड कहते हैं बॉटल गॉड मींज लॉकी ये है करेला, करेला को इंग्लिश में बिटर गॉड कहते हैं बिटर गॉड मीन्स करेला ये है तुरई, तुरई को इंग्लिश में रिज गॉड कहते हैं रिज गॉड मीन्स तुरई ये है परवल, परवल को इंग्लिश में पॉइंटिड गॉड कहते हैं Pointed God means Purple ये है Tinda, Tinda को English में Apple God कहते हैं Apple God means Tinda ये है Kundaru, Kundaru को English में Ivy God कहते हैं Ivy God means Kundaru ये है चिचिंदा, चिचिंदा को English में Snake God कहते हैं Snake God means Chichinda ये है शकरकन, शकरकन को English में Sweet Potato कहते हैं Sweet Potato means शकरकन ये है शल्जम शल्जमको English में Turnip कहते हैं Turnip means Shill Jim ये है कुकुर्मुता कुकुर्मुता को English में Mushroom कहते हैं Mushroom means Kuk Wick ये है Hari Gobi Hari Gobi को English में Broccoli कहते हैं Broccoli means Hari Gobi ये है ग्वार की फली ग्वार की फली को इंग्लिश में क्लस्टर बीन कहते हैं क्लस्टर बीन means ग्वार की फली ये है सेम की फली सेम की फली को इंग्लिश में रनवीन कहते हैं रनवीन means सेम की फली ये है लोविया की फली लोबिया की फली को इंग्लिश में Green Long Beans कहते हैं Green Long Beans means लोबिया की फली ये है सेहजन की फली सेहजन की फली को इंग्लिश में Drumstick कहते हैं Drumstick means सेहजन की फली ये है सेंग्री की फली सेंगری की फली को English में Radish Pods कहते हैं Radish Pods means सेंगری की फली यह है बाकले की फली बाकले की फली को English में Fava Bean कहते हैं और इसको Broad Bean भी कहा जाता है Fava Bean या Broad Bean means बाकले की फली ये है धनिया, धनिया को इंग्लिश में कोरियांदर कहते हैं, कोरियांदर means धनिया ये है हारी मिर्च, हारी मिर्च को इंग्लिश में ग्रीन चिली कहते हैं, ग्रीन चिली means हारी मिर्च ये है नींबू, नींबू को इंग्लिश में लेमन कहते हैं लेमन means नींबू ये है पुदीना, पुदीना को इंग्लिश में मिंट कहते हैं मिंट means पुदीना ये है कतहल, कतहल को इंग्लिश में जाकफ्रूट कहते हैं जाक फ्रूट मीन्स कटहल ये है अर्बी अर्बी को इंग्लिश में कॉलकेजर कहते हैं और इसको तारो भी कहते हैं कॉलकेजर या तारो मीन्स अर्बी ये है मकई मकई को इंग्लिश में कॉलकेजर कहते हैं कॉलकेजर ये है कच्छा आम को इंग्लिश में रो मैंगो कहते हैं रो मैंगो मीन्स कच्छा आम यह है जिमी कंद जिमी कंद को इंग्लिश में elephant foot yam कहते हैं elephant foot yam means jimmy kund यह है करॉंदा करॉंदा को इंग्लिश में gooseberry कहते हैं gooseberry means करॉंदा यह है शतावरी शतावरी को इंग्लिश में asparagus कहते हैं asparagus means शतावरी यह है भसीरे इसको हिंदी में भसीरे भी कहते हैं और कमल ककडी भी कहते हैं और इसको इंग्लिश में lotus root कहते हैं lotus root means भसीरे या कमल ककडी कहते हैं यह है सिंघरा सिंघड़ा को इंग्लिश में water chestnut कहते हैं water chestnut means singhara ये है रतालू रतालू को इंग्लिश में yam कहते हैं yam means ratalू ये है चौलाई का साग चौलाई का साग को इंग्लिश में amaranth कहते हैं amaranth means चौलाई का साग ये है सोय का साग सोय का साग को इंग्लिश में dill leaves कहते हैं dill leaves means soya का साग ये है सलात पत्ता सलात पत्ता को इंग्लिश में lettuce कहते हैं lettuce means salat पत्ता ये है गाठ को भी, गाठ को भी को इंग्लिश में कोलराभी कहते हैं कोलराभी means गाठ को भी ये है सरसों का साग, सरसों का साग को इंग्लिश में मस्टर्ड ग्रीम्स कहते हैं मस्टर्ड ग्रीम्स means सरसों का साग यह है कच्छा केला कच्छा केला को इंग्लिश में रो बनाना कहते हैं रो बनाना means कच्छा केला यह है कच्छा पपीता कच्छा पपीता को इंग्लिश में रो पपाया कहते हैं रो पपाया means कच्छा पपीता ये है, खुर्फा का साग खुर्फा का साग को इंग्लिश में पर्सलिन कहते हैं पर्सलिन means खुर्फा का साग ये है, लाल पत्ता गोबी लाल पत्ता गोबी को इंग्लिश में राडिच्छियो कहते हैं राडिच्छियो means लाल पत्ता गोबी यह है छोटा प्याज छोटा प्याज को इंग्लिश में शिलोट कहते हैं शिलोट means छोटा प्याज